हिंदू भारत के बाहर भी हिंदुओं को टारगेट किया जा रहा है, और इस बार अमेरिका में टारगेट किया जा रहा है। कहाँ कहाँ टारगेट नहीं किया जा रहा, आप ये देखिए। और सिर्फ इतना नहीं, आप बेशर्मी देखिए कि इस पर कोई आवाज़ भी नहीं उठाता, कोई नहीं बोलता कि हमने आवाज़ उठानी है, किसी को आवाज़ नहीं उठानी। चलिए आइए, इस वीडियो को ध्यान से देखिएगा, इन औरतों को ध्यान से देखिएगा। You don't touch my property. You don't buy it. You don't buy it. I got it. I work hard for it. So, did it like this? Out in the middle of the fucking thing? Are you stupid? How we have to do something? Did I told you to get out in the gas station? You didn't. They don't want to. तो साहब ये फेमिनिस्ट हैं, आप शक्लें देखिए इनकी, ये मुंह पे खांसना शुरू है। मामला क्या जरा समझा दूं। मास्क नहीं पहना था तो इस बंदे ने बोला अगर आप मास्क नहीं पहनेंगे, ऊबर का ड्राइवर है और इसने बोला भारतीय मूल का ड्राइवर है, सुधाकर नाम है इनका, तो इन्होंने बोला कि भाई आप जो मास्क पहन लीजिए क्योंकि ये नियम अनुसार आवश्यक है, और नहीं पहनेंगे तो मेरे ऊपर चालान होगा, मैं आपको ऐसे आगे नहीं ले जा पाऊंगा। गैस स्टेशन पर ले जाकर उन्होंने गाड़ी रोक दी, बोला आप यहाँ उतर जाओ। तो ये इसके मुंह पर खांसना शुरू हो गया, देखो। अब दूसरी पे इन औरतों ने, इन बदतमीज औरतों ने इसका मोबाइल चुराने की भी कोशिश करी, इसका मोबाइल छीनने की कोशिश करी। सिर्फ इतना नहीं कोशिश करी, इसके बाद इन्होंने झगड़ा किया, और झगड़ा करने के बाद सबसे मजे की बात यह कि इन्होंने कहा कि हमें यह आदमी झूठा आरोप लगाया, यह आदमी हमें जो है इसने हमको अगवा करके ले जा रहा था, जबकि वो खुद बोल रहा है गाड़ी में कि आप उतर जाइए, आप उतर जाइए। 20 बार उसने बोला, लेकिन कुछ भी नहीं हुआ। जब शुभाकर ने इस बात की कंप्लेंट करी तो शुभाकर को क्योंकि भारतीय मूल का हिंदू है, तो आप जानते हैं उबर ने उसको क्या बोला। उबर ने बोला $20 ले लो और मामला ख़त्म करो, अपनी गाड़ी साफ़ कर लेना। $20 में, क्योंकि पेपर स्प्रे वगैरह इन्होंने स्प्रे किया था। $20 जब शुभाकर नहीं माने इस बात को, बोले नहीं यार ये तो गलत हो रहा है, और उन्होंने तमाम सारी बात आगे करी, तब जाकर थोड़ा 20 के बोले $40 ले लेना। फिर $40 को उन्होंने बोला कि भैया ज़रा मैं दिखा देता हूँ, देख लीजिए। ये उबर का जवाब है कि $20 ले लो। तब इन्होंने वुड नॉट क्लीन द रेड पैच ऑन द हेडलाइनर ऑफ माई कार। इन्होंने बताया कि भाई मुझे क्लीन करानी है, ये नहीं हो पाएगा। फिर उन्होंने पूरी बात बताई, तो उसके बाद में बोलते हैं देयर इज़ नो डिटेलिंग इन सैन फ्रांसिस्को क्लीन स्टैम्प पेपर ऑर्डर इन $40, $40 इनके बाद ऑफर किए गए। फिर उसके बाद उन्होंने बताया $250 लगेंगे, तब जाकर सौदेबाजी करके $120 कुल $120 इनको दिए गए। तो ये स्थिति है साहब। जो फेमिनिस्ट लोग हैं, जो फेमिनिज्म वाले जो हैं, झंडा उठाकर चल रहे हैं, झंडा उठाकर चल रहे हैं, तो भाई क्या बात है, क्या बोले इनके बारे में। तो खैर, और सिर्फ इतना ही नहीं, इन्होंने बाकायदा वीडियो को अपने इंस्टाग्राम पर भी डाला और वीडियो बनाया, और दुनिया भर की इन्होंने इसमें गलत बातें लिखी। सिर्फ गलत बातें नहीं लिखी, जो मैंने आपको बताया ना कि इन्होंने ये आरोप लगाया कि इसने हमको अगवा करने की कोशिश करी। तो अगवा करने की कोशिश वाला भी हम आपको दिखा दें कि अगवा करने की कोशिश वाला जो इन्होंने डाला था। तो ये देखिए, यहाँ ये इन्होंने डाला किडनैप्ड, और ये वीडियो चल रहा है उसी का। Yeah, that's not to just drop us off. We don't know nobody here. Take us to our house where we paid for to go. We got a bag. Ship anymore. It is canceled. Okay, well that's for you because Yes, I told you I requested another one, but you're gonna wait until it comes. Or else we're going with you home. Period. And you don't want me to know where So you live. I'm confirming it last time. I'm going home. You are free to get out of my car. Why are we just not here? We just ordered You're another free to Uber. get out of my car. Don't waste my time. Don't waste my time. हंस भी रही हैं, बड़ी ही जो एकदम बिल्कुल चुड़ैल टाइप की, बिल्कुल गंदी टाइप की औरतें नहीं होती, उस तरह की, बहुत ही घटिया टाइप की, है ना। जय श्री राम अरुण जी। तो नितिन मित्तल जी, धन्यवाद आपका। तो हमने कल भी कहा था, हम फिर से आपको एक बार फिर से याद दिला दें, विश्व के किसी भी कोने में आप हो और अगर आप हिंदू हो, हम आपके लिए आवाज़ उठाएंगे, भले ही कोई और आवाज़ उठाए चाहे ना उठाए, क्योंकि ये परसिक्यूशन ऑफ हिंदूज़ नहीं चलने देंगे हम, तुष्टिकरण नहीं चलने देंगे। हिंदू है इसलिए नहीं बोलेंगे, ये हमारी पॉलिसी नहीं है। ये विश्व के सारे मीडिया की पॉलिसी, अगर हिंदू है तो नहीं बोलेंगे, लेकिन हमारी पॉलिसी नहीं है। चाहे वो कार ड्राइवर होगा, शुभाकर होगा तो भी हम बोलेंगे, चाहे कोई और होगा तो भी हम बोलेंगे, चाहे कनाडा के लोग होंगे, आईटी इंजीनियर होंगे तो भी बोलेंगे, और अगर वो एक कार ड्राइवर है तो भी बोलेंगे। हमें छोटे और बड़े आदमी से फ़र्क नहीं पड़ता। मजदूर होगा तो भी बोलेंगे, अगर वहाँ का एमपी होगा तो भी बोलेंगे। जब जब हिंदुओं का परसिक्यूशन होगा, हम बिल्कुल आवाज़ उठाएंगे और इतनी ही ताकत के साथ उठाएंगे। खैर,
बताया जाता है कि पुलिस अब इस मैटर को इन्वेस्टिगेट कर रही है, पुलिस ने अपने हाथ में ले लिया इस मैटर को, है ना। तो देखिए साहब कहाँ कहाँ क्या क्या होता है, और सबसे बड़ी बात ये कि हम लोग चुप रहते हैं। आइए, कर्णावती यानी अहमदाबाद, चुनाव हुआ, आपने बहुत सारी खबरें देखी, लेकिन एक अच्छी खबर दिखाता हूँ। चुनाव हुआ अहमदाबाद कर्णावती में, मेयर बने साहब। आइए मेयर का घर घुमा देता हूँ। जो नए मेयर हैं उनका घर देख लीजिए आप, ये उनका घर है जो नए मेयर साहब हैं। आइए घूम लीजिए अंदर भी। तो साहब ये अहमदाबाद के जो नवनिर्वाचित मेयर हैं उनका घर है, और अब आप समझ सकते हैं किरीट परमार इनका नाम है। ऐसे संस्कार किसके होते हैं आपको पता है, वरना अब तक तो पता नहीं महल खड़ा हो गया होता। हम उम्मीद करेंगे कि मेयर साहब आपके कार्यकाल के बाद भी आपका घर ऐसा ही रहे, आपको जो तनख्वाह मिली है उतने लायक ही आपका घर बढ़े, यही हम उम्मीद करेंगे। क्योंकि कई लोग आते हैं और उम्मीदों में पानी फेरते हैं, हमने दिल्ली में भी देखा। ऐसा ना हो इसकी हम उम्मीद करेंगे, और शायद ऐसा नहीं होगा, मैं इसकी भी हमें पूरा उम्मीद है। चलिए अब साहब आपने बहुत सारे वीडियो देखे, आपने तमाम सारे हम आपके सामने एनालिसिस लाते हैं, और चलते चलते हम हमेशा आपके लिए कुछ ना कुछ एक अच्छा सा वीडियो लाते हैं। सिर्फ बीजेपी में ऐसा हो सकता है जी, बिल्कुल। तो चलिए ज़रा एक वीडियो देख लीजिए। So in the meantime this video plays, let me be this thing। कई सारी चीज़ें हम देखते हैं हमारी ज़िंदगी में आती है, लेकिन कुछ आँखों को और अपने मन को आनंद देने वाली चीज़ें वो ये रही आपके सामने। इसलिए कहते हैं जब बच्चे छोटे हो ना तभी उनको सिखाना चाहिए, टीच देम यंग। बहुत सारे लोग बोलते हैं अभी तो बच्चा छोटा है ना। आपके बच्चों को श्लोक आते हैं कि नहीं, हमें ज़रूर बताइएगा, क्योंकि हम भी जानना चाहते हैं कि हमारे साथ कितने लोग ऐसे जुड़े जिनके बच्चों को ये सारे श्लोक वगैरह आते हैं, कितने हैं जिनको नहीं आते।